Welcome to Eklavya Overseas. This is Purnima and today I'm going to discuss about MBBS in Philippines. As I have already shared some informatory videos on few other destinations abroad especially for MBBS, and now today I'm going to cover MBBS in Philippines. So before discussing in detail about MBBS in Philippines, I would like to share a very important point with you guys, and that is regarding your PG. Like, for example, if you are going to do your license examination, if you are going to take FMG examination here in India, or if you are planning to practice in India, then you have to clear FMG examination. That is clear to everyone, as I have told in my earlier videos. But as far as your degree validation is concerned, your degree valued the same, like be it any country. If you are doing your MBBS from any countries across the globe, then your degree values the same. It doesn't matter you are doing MBBS from Philippines or from any other destination, you will be treated like nobody else. So this is not the case. You will be treated like all other students who are doing their MBBS from anywhere across the nation or across the globe. So now the next I'm going to cover a brief introduction about Philippines. So if you have a brief idea about this country, it's a very small and very beautiful country, particularly known for its island. It has almost about 700 islands and is very famous for that. It's also a tourist destination, and apart from a tourist destination, it is also very famous for its MBBS studies. So many Indians every year, in a huge number, around like more than 5,000 Indian students, they usually go every year in Philippines to do their MBBS course. So there are many reasons why Indians usually go, or why not for Indians, non-Indians as well. Many students in a huge number, they are going to Philippines to pursue their medical education every year. So as a country, Philippines is a very beautiful country. Like if you are planning to move to Philippines, then I would probably say that yes, you will like the country, and you'll be loved after seeing a very friendly environment over there. And the Filipinos, basically these are very friendly in nature. And if you belong to any particular religion or caste, it doesn't matter a lot, because they are going to give you respect, and because you will be getting treated equally. Now I'm going to explain you the study pattern which usually follows in almost all the universities in Philippines. So basically it is divided into three parts. First, they have a BS course which usually lasts up to 1.5 to almost 2 years. So a candidate must undergo for a BS program first before entering into MBBS examination. After that, there is a 4 years of MD course, and after that 1 year of internship. So it's usually lasts up to 5.5 or almost for 6 years. And after that, after completing your entire 5.5 or 6 years of MBBS programs in Philippines, then you have to take license examination in India. Or if you wish to go to abroad or to any other country followed by Philippines, you may also have USMLE or PLAB examination. So it depends on students to student. So as I've told you guys, it's basically divided into three parts, BS course. So let's come to the BS course first. So if you have already completed your BSc or any bachelor's program which have a science subject in common, then you don't necessarily have to do the BS course after joining in Philippines. So it's an option for you. If you have completed your BSc here in India, then you can straight away take NMET examination, and then you can join your MD in Philippines. Now NMET examination is there. What is NMET examination? It is very much similar to what is there in NEET. जो NEET का almost syllabus जो इधर हम लोग पढ़ते हैं, वही BS course खत्म होने के बाद हम लोगों को देना पड़ता है MD program start होने के पहले. तो NMET examination it is quite tough. If you are very much determined towards your studies, then I don't think it would be a problem for you. But
थोड़ा सा टफ होता है as I have already told you कि नीट के लेवल का एग्ज़ाम है तो इट वुड बी स्लाइटली डिफ़िकल्ट नॉट वेरी ईजी. तो वो एग्ज़ाम आपको क्वालिफाई करना होता है अपना MD में एंट्री लेने के लिए. तो और इस NMET एग्जामिनेशन के देर इज़ साल में दो बार होता है, इट विल बी अ ट्वाइस इन अ ईयर. और जो पासिंग परसेंटेज जो इसमें जो प्रिफर्ड की जाती है दैट विल बी 40%. अगर आप मिनिमम 40% तक अपना मार्क्स इसमें लेके आ रहे हैं देन आपको अच्छी यूनिवर्सिटीज़ अच्छे मेडिकल कॉलेजेस अपने एडमिशन के लिए आपको एनरोलमेंट के लिए आपको इनवाइट करेंगे. अदरवाइज़ अगर आपके उससे कम मार्क्स आ रहे हैं देन येस यू हैव टू टेक द एग्जामिनेशन अगेन. क्योंकि दो बार एग्ज़ाम होता है तो साल में दो बार आप कभी भी वो एग्ज़ाम दो बार दोनों अटैम्प्ट ले सकते हैं इफ़ यू फेल्ड इन वन अटैम्प्ट. NMET एग्जामिनेशन के बाद हम लोग बात करते हैं इनके MD प्रोग्राम की. MD प्रोग्राम होता है इनका 4 साल का, जिसमें कि स्टार्टिंग फॉर 3 ईयर्स, थर्ड ईयर तक आपकी क्लासरूम ट्रेनिंग रहती है एंड देन आफ्टर क्लासरूम ट्रेनिंग देर विल बी अ क्लिनिकल रोटेशन. तो ये थोड़ा सा एक इशू वाली बात है. यूजुअली स्टूडेंट्स चाहते हैं, इफ़ अगर मैं इंडिया के स्टूडेंट्स की बात करती हूँ तो इंडियन स्टूडेंट्स दे यूजुअली प्रिफर गोइंग फॉर देयर क्लिनिकल रोटेशन स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट ईयर और फ्रॉम सेकेंड ईयर. बट फिलीपींस में ऐसा नहीं होता. फिलीपींस में आप अपना 3 ईयर्स तक क्लासरूम ट्रेनिंग ही करते हैं. तो प्लीज़ मार्क माई वर्ड्स, 3 साल के पहले दे आर नॉट गोइंग टू अलाउ यू टू टच और टू डू एनी प्रैक्टिकल्स इन अ हॉस्पिटल और टू एनी पेशेंट और ऑन अ डेड बॉडी. So after third year, yes, for a fourth year you can do your practicals, and after completing a fourth year and in an internship as well, they will allow you to do your practice on patients as well. Okay, now abhi main discuss karna chahti hu kuch few points, like few reasons why Philippines is very popular among Indians or to the other citizens of the world. तो उसके 3-4 रीज़न्स हैं. पहला रीज़न कि लैंग्वेज बैरियर नहीं है. फिलीपींस यूजुअली अगर आप देखेंगे तो फिलीपींस की जो नेटिव लैंग्वेज है दैट इज़ इंग्लिश ओनली. तो वहाँ की 90-95% पॉपुलेशन दे यूजुअली स्पीक्स इंग्लिश ओनली. सो यू डोंट हैव टू वेस्ट टाइम ओवर देयर बाई लर्निंग डिफरेंट लैंग्वेज. तो आप अपना वो एक टाइम अपना सेव कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी इट्स अ वेरी शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ योर कोर्स. वो 4 ईयर्स का MD एंड 1 ईयर का इंटर्नशिप है तो उसमें स्टूडेंट्स यूजुअली टाइम नहीं निकाल पाते हैं लैंग्वेज प्रोग्राम सीखने के लिए. तो ये एक पॉइंट बहुत ही यूनिकनेस है ये फिलीपींस के MBBS प्रोग्राम की, जो कि उसको बाकी अदर कंट्रीज से डिफ्रेंशिएट करता है. एंड इट्स वेरी गुड. येस इट्स अ वेरी इम्पॉर्टेंट पॉइंट विच यूजुअली स्टूडेंट्स डू कंसिडर, क्योंकि दे डोंट हैव एनी इंटरेस्ट इन लर्निंग ऑफ न्यू लैंग्वेज बिकॉज वो अपना MBBS पर ही फोकस करना चाहते हैं. Because they have to clear many examinations. NMET उनको clear करना होता है, FMG clear करना होता है. So they don't have much time. So one is a language, कि language का कोई barrier नहीं है. और second जो reason है, अगर आप check करेंगे तो Philippines का MCI passing rate it's very high as compared to other countries. Like आप usually 10 years का भी अगर आप database अगर आप देखते हैं तो you will find कि फिलीपींस इज़ अ कंट्री जिसका अभी तक की वो कंसिस्टेंसी बना के रखा हुआ है MCI के पासिंग रेट के टर्म्स में. तो अगर आप इसमें अगर आपने कभी चेक किया है या फिर अगर नहीं भी किया है तो ये मैं आपको बता देती हूँ कि फिलीपींस इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है कि वाई इट इज़ द स्टूडेंट्स हु हैव कम्प्लीटेड देयर MBBS फ्रॉम फिलीपींस दे हैव स्कोर्ड वेरी गुड मार्क्स इन MCI और दे हैव क्लियर्ड USMLE एज वेल, क्योंकि उनका जो एजुकेशन पैटर्न है वो पूरा US बेस्ड है. सो US बेस्ड पैटर्न पे वो लोग अपना स्ट्रक्चर एजुकेशन जो स्ट्रक्चर है वो सारा US बेस्ड है. दूसरा वहाँ का जो पढ़ाई वहाँ पे करवाई जाती है दैट इज़ वेरी क्वालिटी. पढ़ाई में उनकी अलग ही एक क्वालिटी है. तो वंस यू विल गेट देयर यू विल फील कि इट इज़ वेरी गुड, इट इज़ लाइक वेरी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन वॉट दे आर प्रोवाइडिंग. And the third most important points or it will be, you can say it, a very main reason why students prefer MBBS in Philippines. So it's because of its climatic condition. So agar aap wahan ki climate condition dekhenge, as I've already told you about Philippines, so ye ek Asian country hai aur yahan ka jo climate hai wo
लगभग इंडिया जैसा ही है, इट्स वेरी मच सिमिलर टू इंडिया. तो अगर आप समर्स का मैक्सिमम वहाँ पे क्लाइमेट देखेंगे तो 25-26 डिग्री सेल्सियस रहता है, एंड विंटर्स में इट विल बी अराउंड 5 or 6 डिग्रीज, उससे नीचे नहीं जाता. तो इट्स वेरी मच सिमिलर टू इंडिया. तो अगर क्लाइमेट वहाँ का सिमिलर है तो वहाँ के डिजीज़ पैटर्न भी सिमिलर हैं. तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए कि उनको फिलीपींस में जाके ये चीज़ मिलती है कि उनको सेम डिजीज़ पर प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है. क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं जो दूसरी कंट्री से करके आते हैं, फॉर एग्जांपल चाइना से करके आ रहा है कोई, रशिया से करके आ रहा है कोई, किर्गिस्तान या कजाकिस्तान या बीट एनी कंट्री, कहीं से भी कोई स्टूडेंट अपना MBBS करके आ रहा है, तो वहाँ के थोड़ा बहुत डिजीज़ पैटर्न डिफरेंट होता है क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट भी डिफरेंट है. वहाँ के डिजीज़ पैटर्न बच्चा फिर इंडिया आके जब अपना इंटर्नशिप करता है तो एक अलग डिजीज़ पैटर्न होता है इंडिया में, तो उसको थोड़ा लैक ऑफ नॉलेज होता है उस एरिया में, तो फिर वहाँ पर प्रैक्टिस करने में स्टूडेंट्स को कभी कभी प्रॉब्लम आती है. तो दैट इज़ द रीज़न कि MCI ने एक साल का ट्रेनिंग भी रखा हुआ है आफ्टर क्लियरिंग ऑफ FMG एग्जामिनेशन. बट फिलीपींस में ऐसा नहीं है, इट्स डिजीज़ पैटर्न इज़ वेरी मच सिमिलर टू वॉट इज़ देयर इन इंडिया. सो आप लोगों को इस चीज़ का भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज इट्स ऑलमोस्ट वेरी सिमिलर टू इंडियन वॉट वी ट्रीट हियर इन इंडिया. सो मेनी टाइम्स स्टूडेंट्स कभी कभी फिलीपींस के एजुकेशन पैटर्न, स्टडी पैटर्न और वहाँ के MBBS के बारे में लेके कभी कभी मिसगाइड हो जाते हैं, एंड उनको गलत इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, या तो किसी भी सोर्स से, बी इट एनी सोर्स, या तो वो किसी एजेंट से कंसल्ट करते हैं एंड वो उनको अपनी मार्केटिंग वाली यूनिवर्सिटीज़ दे वो फोर्स करते हैं उनको कि आप वही यूनिवर्सिटी ज्वाइन करिए, उसके बारे में मार्केटिंग करते हैं. सो इट्स नॉट द केस एट ऑल. आप अपने हिसाब से जो आपको यूनिवर्सिटी चूज़ करनी है आप अपने हिसाब से चूज़ कीजिए, MCI की लिस्ट में जाके देखिए. और एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि सिलेक्शन, यूनिवर्सिटी का सिलेक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके करियर में. तो एज फार एज MBBS प्रोग्राम इज़ कंसर्न, सिलेक्शन ऑफ यूनिवर्सिटी बहुत इंपॉर्टेंट होता है. तो सेम गोज़ विद फिलीपींस एज वेल. अगर आप फिलीपींस में जा रहे हैं तो कुछ वहाँ की बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ का जो इंडियन स्टूडेंट्स के लिए बहुत फेमस है, एंड दीज आर डूइंग रियली वेरी गुड इन टर्म्स ऑफ द लाइसेंस एग्जामिनेशन फॉर द USMLE टेस्ट एज वेल, जहाँ का बहुत अच्छा पासिंग रेट है. तो उन यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट, उन यूनिवर्सिटीज़ के कुछ फैक्टर पॉइंट्स हम लोग इस वीडियो के एंड में हम लोग स्क्रीन पर देखेंगे. तो यू विल गेट द एंटायर इन्फॉर्मेशन अबाउट सम फेमस एंड सम पॉपुलर यूनिवर्सिटीज व्हाट ऑल आर देयर इन फिलीपींस. एंड कुछ कभी कभी स्टूडेंट्स सर्च करते हैं लाइक दे डोंट गेट अ लेजिटिमेट कंसल्टेंट. सो इफ यू हैव एनी, if you are also facing such problem of like if you are finding a legitimate consultant and you are not getting anyone, then you can consult Eklavya Overseas. You can also drop us a query, and you can also mail us. You can also go through our website, which is mentioned below, and you can call us anytime. I'll be there, and please do share this video, and I'll be sharing some more informative points regarding to MBBS in Philippines. And do share this video to your relatives and friends who want some more information regarding MBBS program, MBBS in abroad. Thank you so much, guys. Have a nice day.